दोस्तों ब्लॉग की दुनिया पर स्वागत है। हम आ चुके एक नए ब्लॉग के साथ। और देखिए दोस्तों, राजनगर एक्सटेंशन में सुबह से इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा, हर जगह पानी पानी भरा हुआ है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। ये देखिए बिल्कुल गंगा सी बह रही है इधर, बहुत ज़्यादा पानी हो रहा है, बहुत तगड़ी बारिश हो रही है। और बारिश ये नहीं है कि अभी स्टार्ट हुई है, सुबह से बारिश हो रही है। आज बारिश ने बुरा हाल कर रखा है, लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो रही है, बहुत बारिश हो रही है।